गाइस साउंड इफेक्ट्स तो आपको काफी सारे मिल जाएंगे, लेकिन इस तरीके के साउंड इफेक्ट्स आपको पूरी यूट्यूब में नहीं मिलेंगे। तो चलो अब जान लेते हैं कि साउंड इफेक्ट को अपने फोन के अंदर सेव कैसे करना है। तो आपको सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको सर्च करना है यहाँ पर alphazcreation.com, या फिर आप लोग डायरेक्टली मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करके इस वाली डायरेक्ट पोस्ट पर आ जाओगे। ओके, तो यहाँ पर आपको alphazcreation.com पे क्लिक करना है अगर आप लोग गूगल से आते हो तो। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर पोस्ट देखने को मिल जाएगा 50+ ट्रेंडिंग वायरल साउंड इफेक्ट्स। ओके, यहाँ पर आपको पोस्ट पे क्लिक करना है। अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आप लोग इस वाली पोस्ट पे जंप करोगे। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये पोस्ट है। ये पोस्ट आप लोग पढ़ भी सकते हो, काफी तरह के साउंड इफेक्ट के बारे में लिखा गया है, कौन से साउंड इफेक्ट्स आपको अपने वीडियोस में यूज करना चाहिए। ओके, तो आपको यहाँ पर लास्ट में यहाँ पर इस वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको लास्ट में इस वाला ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको गूगल ड्राइव का फाइल ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर आपको 50 से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट्स के पैक मिल जाएंगे, जो कि आप लोग अपने वीडियोस में यूज़ करके एक नेक्स्ट लेवल तक एडिट कर सकते हो। तो ये अपनी वीडियोस में यूज़ करो फटाफट से और मुझे बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। ओके, आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड गुड बाय।